आयुर्वेद में 3 प्रकार के दोष बताए गए हैं, वात, पित्त और कफ। इसे त्रिदोष कहते हैं। तो हर एक रोग का जो है उसका रूट जो है, रूट कोज है, ये 3 दोष हैं, वात, पित्त और कफ। तो योगा में, प्राणायाम में उसका उपाय क्या है, ये आज हम जानेंगे। तो जो वात का दोष है, वायु प्रकोप जिसे हम कहते हैं, उसे दूर करने के लिए सूर्य भेदी प्राणायाम करना चाहिए। कफ जिसे श्लेष्म भी कहते हैं, उसे दूर करने के लिए उज्जाई प्राणायाम, और पित्त को दूर करने के लिए, पित्त दोष को दूर करने के लिए शीतली प्राणायाम करना चाहिए। वैसे इस प्राणायाम के अलग अलग वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं, लेकिन आज हम एक साथ इसका जो है हम सीखेंगे कि ये प्राणायाम कैसे करते हैं। और साथ में अगर आप भस्त्रिका प्राणायाम करते हो तो भस्त्रिका ये तीनों दोष का जो है निवारण करता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर आपको वायु प्रकोप है, वात दोष आपके शरीर में है, तो सूर्य भेदी प्राणायाम करना कैसे है। तो सूर्य भेदी के लिए राइट नोस्ट्रिल से सांस भरना है, अपनी राइट से, जैसे मेरी राइट इस तरफ है तो राइट नोस्ट्रिल से सांस भरेंगे, फिर रोकेंगे और लेफ्ट से बाहर निकालेंगे। ये एक सिंपल तरीका है। फिर सांस रोकने के लिए अगर आपको हाई बीपी, हार्ट की प्रॉब्लम है तो कितना रोकना है या बिल्कुल नहीं रोकना है, वो आपको योग शिक्षक से अच्छे से सीखना पड़ेगा। तो राइट से भरना है, रोकना है, लेफ्ट से निकालना है, फिर से राइट से भरना है, रोकना है और लेफ्ट से निकालना है। तो ये होता है सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य नाड़ी को यहाँ हम एक्टिवेट करते हैं, पिंगला नाड़ी को एक्टिवेट करते हैं। वात रोग जो है इससे दूर होता है। उसके बाद होता है श्लेष्म को दूर करने के लिए, तो वह है उज्जाई प्राणायाम। यहाँ गले को संकुचित करके सांस भरना होता है, पेट बाहर आता है। फिर सांस को रोकना है, चिन टू चेस्ट, रैनस लॉक, जालंधर बंद, मूल बंद, और फिर लेफ्ट से सांस को बाहर निकालना होता है। इसे 1 बाय 1 करते रहना। अगेन मतलब आवाज़ के साथ सांस भरना है, रोकना है और लेफ्ट से बाहर निकालना है। तो ये उज्जाई प्राणायाम है जो श्लेष्म का नाश करता है। तीसरा है शीतली प्राणायाम, जो पित्त प्रकोप से आपको मुक्ति दिलाएगा। शीतली में जीभ को उस साइड से फोल्ड करते हैं और फिर मुंह से सांस भरते हैं, लेकिन हर एक से जो है वो पाइप नहीं बनती जीभ की, तो हम यहाँ शीतकारी प्राणायाम करते हैं, वो उतना ही फायदा देता है। जीभ को पीछे पैलेट में फोल्ड करना है, फिर मुंह से सांस भरनी है। फिर रोकनी है जीभ को सामान्य करके और लेफ्ट से सांस बाहर निकालनी है। यहाँ आप सांस नहीं रोकोगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो इसे कंटिन्यू करते रहना है। और फिर लास्ट में आता है भस्त्रिका प्राणायाम, जो आपका ये तीनों दोष से जो है निवारण करेगा, वात, पित्त और कफ। भस्त्रिका में अच्छे से सांस भरनी है, अच्छे से निकालनी है, अपनी मतलब प्रकृति के अनुसार। अगर आपको हार्ट में प्रॉब्लम है, हाई बीपी की प्रॉब्लम है, तो फिर उसे धीरे धीरे स्टॉप करना, अदरवाइज थोड़ा सा स्पीड में कर सकते हो। इसकी 3 स्पीड हैं, लो, मीडियम एंड फास्ट। तो आप इसमें से कोई भी स्पीड पे कर सकते हो। मतलब यहाँ अच्छे से सांस भरना है, सांस निकालना है। ठीक है, तो ये मैंने क्विकली बता दिया कि ये 3 दोष के लिए आप कौन सा प्राणायाम कर सकते हो और कैसे करना है। इसे प्रैक्टिस के लिए आप 5 बार करो, फिर 7 बार, फिर 11 बार, 21 बार, दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम को कर सकते हो। नियम क्या है, लिक्विड लिया है तो आधा घंटे के बाद कर सकते हो, हल्का नाश्ता लिया है तो 1 घंटे के बाद, खाना खाया है तो 3 घंटे के बाद, या ये प्राणायाम का जो है आप प्रैक्टिस कर सकते हो। यूज़ करना, इस तीनों दोषों से मुक्ति पाना सिर्फ प्राणायाम से। अच्छे से करना। कोई क्वेश्चन है तो मुझे ज़रूर पूछ सकते हैं। मेरी रेगुलर प्राणायाम की स्पेशल क्लासेस भी चलती हैं और रेगुलर योगा क्लास में भी ये सारे प्राणायाम में प्रैक्टिस कराती हूँ। सीनियर सिटीज़न के लिए भी स्पेशल मेरी क्लास है इवनिंग में, उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हो। बाय बाय।